ପିଲାମାନେ ଆଜି ଆମେ ପରୀକ୍ଷା ପ୍ରଦୀପର ଗଣିତ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ଫାଷ୍ଟ ବିଷୟରୁ ଆମର ଫାଷ୍ଟ ବିଷୟ ଅଛି ଯେଉଁଟାକି ତୁମର ଏସ୍ ଏ ଟୁରେ ପଡ଼ିବ, ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ। ଯେମିତିକି ଆର ବର୍ଷ ତୁମର ପରୀକ୍ଷା ଦର୍ପଣ ଥିଲା, ପ୍ରାୟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ତୁମର ପରୀକ୍ଷା ଦର୍ପଣରୁ ଆସିଥିଲା, ସେଇଭଳିଆ ଏଇ ବର୍ଷ ମଧ୍ୟ ପରୀକ୍ଷା ପ୍ରଦୀପ ଆସିଛି। ସେ ପରୀକ୍ଷା ପ୍ରଦୀପରୁ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ପଡ଼ିବ, ସେଇଥିପାଇଁ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ଏ ପରୀକ୍ଷା ପ୍ରଦୀପରେ ଯେତେବେଳେ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ ଆମେ ଖୋଲୁଛେ, ତାହେଲେ ଆମର ଫାଷ୍ଟ ଆସୁଛି ଅବଜେକ୍ଟିଭ କୋଶ୍ଚିନ୍। କିଛି ଏହିସବୁ ଅବଜେକ୍ଟିଭ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆମେ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ସେ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ ବିଷୟରେ ଆମେ ଟିକିଏ ଜାଣିବା, ଆଗ ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ କ୍ଲିୟର ହୋଇଯିବା। ପରୀକ୍ଷାକୁ ମାତ୍ର 18-19 ଦିନ ଅଛି, ତେଣୁକରି ଆମେ ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ଆଗ ଦେଖିଦେବା, ତାପରେ ଆମେ ସର୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ କରିବା। ଦେଖ, ଏ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣର କିଛି ଜାଣିବା ଜିନିଷ, କ'ଣ ଲେଖା ହେଇଛି, କିଛି ଶିକ୍ଷଣୀୟ ତଥ୍ୟ। ପି ଏକ୍ସ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଜିରୋ ହେଲେ, ପିଏକ୍ସ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଜିରୋ ଅର୍ଥାତ୍ ଏ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଜିରୋ, ଏଇଟାକୁ ଆମେ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ କହୁଛେ। କ'ଣ ପାଇଁ? ଆର ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ପାୱାର ଅଛି 2, ଏ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି। ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ପାୱାର ଯେହେତୁ 2 ଅଛି, ଆମେ ତାକୁ କ'ଣ କହୁଛେ, ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ। ଏ ଯେଉଁ ତା ଦେହରେ ଅଛି ଏ ବି ସି, ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ସହଗ ଏ, ଏକ୍ସର ସହଗ ବି, ଆଉ ଯିଏ ଖାଲି ଅଛି ସେଇଟା ହେଉଛି ସି। ଏସବୁ କ'ଣ କ'ଣ କହିଲ? ଏସବୁ ହେଉଛି ଗୋଟେ ଗୋଟେ ବାସ୍ତବ ସଂଖ୍ୟା। କ'ଣ ଇଏ? ବାସ୍ତବ ସଂଖ୍ୟା। ଏଇ ଯେଉଁ ସମୀକରଣ ଆମର ଡିଫାଇନ୍ ହେଇଛି ଏ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଜିରୋ, ଏଠି ଏଟା କ'ଣ ହେବ? ଜିରୋ ହେବ ନାହିଁ। କାହିଁକି ଜିରୋ ହେବନି ଆମେ ଜାଣିବା ଆଗକୁ, କାରଣ ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟ ତୁମର ଯେଉଁ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ଫର୍ମୁଲା ବାହାରିବ, ସେ ଫର୍ମୁଲା ତୁମେ ଜାଣିଛ, ମାଇନସ୍ ବି ପ୍ଲସ୍ ମାଇନସ୍ ରୁଟର୍ ଅଫ୍ ବି ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏ ସି ଡେଡ୍ ଆଇ ଟୁ ଏ। ସୋ ଏଟା କ'ଣ ହେଇଯାଉଛି? ଯଦି ଜିରୋ ହେଇଯାଉଛି, ତାର ମୂଲ୍ୟ ଆମେ କ'ଣ କରିପାରିବା? ପାଇପାରିବାନି। ସୋ ଏଟା କେବେ ଜିରୋ ହେବ ନାହିଁ। ସୋ ଏ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଜିରୋ, ଏ ହେଉଛି ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣର ସାଧାରଣ ରୂପ। ଏଇଟା ମଧ୍ୟ ତୁମ ସର୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିପାରେ। ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣର ସାଧାରଣ ରୂପ କ'ଣ? ସାଧାରଣ ରୂପ କ'ଣ? ଏ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଜିରୋ। ଦେନ୍ ନେକ୍ସଟ ପଏଣ୍ଟକୁ ଆମେ ଯିବା। ଏକ୍ସର ଯେଉଁ ଯେଉଁ ମାନ ପାଇଁ ଏ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଜିରୋ ସମୀକରଣଟି ସିଦ୍ଧ ହୁଏ। ସିଦ୍ଧ ହୁଏ ମାନେ କ'ଣ? ଯଦି ଆମେ ଏକ୍ସର ଭାଲ୍ୟୁ ପକାଇବା, ତେବେ ଏ ସମୀକରଣ ମୂଲ୍ୟ କେତେ ହେଇଯିବ? ଜିରୋ ହୋଇଯିବ। ତାକୁ ଆମେ ସିଦ୍ଧ ବୋଲି କହୁଛେ। ସେହି ମାନଗୁଡ଼ିକୁ ସମୀକରଣର ବୀଜ ବା ମୂଳ କୁହାଯାଏ। ଯଦି ମୁଁ ଏଠି ଏକ୍ସ ବଦଳରେ 1 ପକାଉଛି, କିମ୍ବା 2 ପକାଉଛି, କିମ୍ବା -2 ପକାଉଛି, ଯାହାର ଭାଲ୍ୟୁ ଆମେ ପକାଉଛେ, ଏକ୍ସ ବଦଳରେ ଯାହା ବି ପକାଉଛେ, ଯଦି ସମୀକରଣର ମୂଲ୍ୟ ଜିରୋ ହେଲା, ତେବେ ତାକୁ କ'ଣ କୁହାଯାଏ? ସେ ସମୀକରଣର ବୀଜ ବା ମୂଳ କୁହାଯାଏ। ଗୋଟିଏ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ ଅତି ବେଶୀରେ 2 ବୀଜ ଥାଏ। ଯେହେତୁ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ, ତେବେ କେତେଟା ବୀଜ ରହିବ? 2। ସେମିତି ତୁମର CBSE ପିଲାଙ୍କର ଅଛି ତ୍ରିଘାତୀ ସମୀକରଣ ଅଛି, ତାଙ୍କର କ'ଣ ହେବ ବୀଜ? 3 ହେବାର। ଆଚ୍ଛା, ଯଦି 2 ବୀଜ ହେଲା, ଗୋଟାକୁ ଆମେ ଆଲଫା ଧରିବା, ଆଉ ଗୋଟାକୁ ଧରିବା ବିଟା, ଗୋଟେ ଆଲଫା ଆଉ ଗୋଟେ ବିଟା, ତେବେ ଏ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଜିରୋ, ଯେଉଁଥିରେ କି ଏ ନଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଜିରୋ, ସମୀକରଣ ବୀଜ ଆମର ଯେଉଁ ଫର୍ମୁଲା ଅଛି, ତୁମେମାନେ ଡିରାଇଭ୍ ମଧ୍ୟ କରେଇଛି, ଅଲଗା ଭିଡ଼ିଓରେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ, ଆଲଫା ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଆମର ବୀଜଟା ଏକ୍ସ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଆମେ ନେଇପାରିବା ମାଇନସ୍ ବି ପ୍ଲସ୍ ମାଇନସ୍ ରୁଟ୍ ଓଭର୍ ବି ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏ ସି ନେଇ ଟୁ ଏ। ଯେହେତୁ ପ୍ଲସ୍ ମାଇନସ୍ ଅଛି, 2 ବୀଜ, ଗୋଟେ ପ୍ଲସ୍ ପକାଇଲେ ଗୋଟେ ଭାଲ୍ୟୁ ବାହାରୁଛି, ଆଉ ଗୋଟେ ମାଇନସ୍ ପକାଇଲେ ଗୋଟେ ଭାଲ୍ୟୁ ବାହାରୁଛି। ଯଦି ଆଲଫା ଓ ବିଟା ଏ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ,
ଯେଉଁଥିରେ କି ଏ ନଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଜିରୋ। ସମୀକରଣ ବିଜୟ ହୁଅନ୍ତି ତେବେ ଏ ଫର୍ମୁଲା, ଛୋଟ ଛୋଟ ଫର୍ମୁଲା ଆମେ ମନେ ରଖିବା, ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା ଅର୍ଥାତ୍ ବିଜୟଦ୍ୱୟର ଯୋଗଫଳ, ଯେଉଁ ଦୁଇଟା ବିଜୟ ବାହାରିବ ତାକୁ ଯଦି ଆମେ ମିଶେଇବା ତେବେ ତା'ର ରେଜଲ୍ଟ କ'ଣ ହେବ, ମାଇନସ୍ ବି ବାଇ ଏ। କ'ଣ ହେବ, ମାଇନସ୍ ବି ବାଇ ଏ। ଏ ମାଇନସ୍ଟା ଦେବା ଦରକାର ନାହିଁ, ମାଇନସ୍ ବି ବାଇ ଏ। ତମେ ଏଇଟା ମନେ ରଖ, ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ମାଇନସ୍ ବି ବାଇ ଏ। ଆଚ୍ଛା, ଏ ମାଇନସ୍ଟା ଯେଉଁ ଆଗରେ ଲେଖା ହେଇଛି ଏଇଟା ଭୁଲ ଲେଖା ହେଇଛି, ତାକୁ ଆଉ ଆମେ ଲେଖିବାନି, ଏଇଟାକୁ କାଟିଦିଅ। ମାଇନସ୍ ବି ବାଇ ଏ ତାମାନେ କ'ଣ କହିଲା, ବିଟା କ'ଣ, ଏକ୍ସର ସହଗ। ଯେଉଁ ଆମ ଅଛି ସମୀକରଣରେ କ'ଣ ଅଛି, ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି, ବିଟା କ'ଣ, ଏକ୍ସର ସହଗ। ଏକ୍ସର ସହଗ ଯାହା ଥିବ ତା'ର ମାଇନସ୍ ଚିହ୍ନ ଆମେ ଦେବା, ମାଇନସ୍ ଚିହ୍ନ ଦେଇକି ଏକ୍ସର ସହଗଟା ଲେଖିବା। ତାପରେ କ'ଣ ଲେଖିବା, ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ର ସହଗ, ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ସାଇଡ଼୍ରେ ଯାହା ଥିବ ତାକୁ ଯଦି ଆମେ ଦୁଇଟାକୁ ହରିବା ତେବେ ଆମେ ବିଜୟଦ୍ୱୟର ଯୋଗଫଳ ପାଇବା। ସେହିଭଳି ଭାବରେ ଆମେ ଯଦି ବିଜୟଦ୍ୱୟର ଗୁଣଫଳ ଭାବିବା, କେମିତି କରିବା, ତା'ର ଗୁଣଫଳର ସୂତ୍ର ହେଉଛି ସି ବାଇ ଏ। ସି ହେଉଛି କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ବା ଧ୍ରୁବକ ପଦ, ଆଉ ଏ ହେଉଛି କ'ଣ, ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ର ସହଗ। ଜାଣିପାରିଲ, ତାମାନେ ଏଇଟା ମନେ ରଖିବା ଆମେ, ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ମାଇନସ୍ ବି ବାଇ ଏ, ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ସି ବାଇ ଏ। ସି କ'ଣ, ଧ୍ରୁବକ ପଦ, ଆଉ ଏ କ'ଣ, ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ର ସହଗ। ଆଉ କିଛି ପଏଣ୍ଟ ଆମେ ଜାଣିଯିବା, କହିଛି ବି ସ୍କୋୟାର୍ ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏ ସି, ତାକୁ ଆମେ କହୁଛେ ପ୍ରଭେଦକ ବା ଡିସ୍କ୍ରିମିନାଣ୍ଟ। ବି ସ୍କୋୟାର୍ ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏ ସି, ସେ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣର ପ୍ରଭେଦକ, ବା ଇଂଲିଶରେ ତାକୁ ଡିସ୍କ୍ରିମିନାଣ୍ଟ କୁହାଯାଏ। ତାକୁ ଇଂରାଜୀ ଅକ୍ଷର ଡି ଦ୍ୱାରା ସୂଚିତ କରାଯାଏ। ତା'ର କ'ଣ, ଡି ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ବି ସ୍କୋୟାର୍ ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏ ସି। ଆ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ, ବିଜୟଦ୍ୱୟର ସ୍ୱରୂପ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରାଯାଏ। ସ୍ୱରୂପ ମାନେ କ'ଣ, କେଉଁ ଭଳିଆ, ସେ ବାସ୍ତବ ନା ଅବାସ୍ତବ, ପରିମେୟ ନା ଅପରିମେୟ, ଏହିସବୁ ବିଷୟରେ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଆମେ ଡିର ମୂଲ୍ୟ ବାହାର କରିବା ଦରକାର। ଆଚ୍ଛା, ଡିର ମୂଲ୍ୟର ସୂତ୍ର ଜାଣିପାରିଲ, କ'ଣ, ବି ସ୍କୋୟାର୍ ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏ ସି। ଆଚ୍ଛା, ବିଜୟଦ୍ୱୟର ସ୍ୱରୂପ କ'ଣ ହୋଇପାରିବ, ଡିର ମୂଲ୍ୟ ଉପରେ ଡିପେଣ୍ଡ କରେ ବିଜୟଦ୍ୱୟର ସ୍ୱରୂପ। ଡିଟା ଆମେ ବାହାର କରିବା କ'ଣ, ବି ସ୍କୋୟାର୍ ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏ ସି କରି ରୁଟ୍ ଓଭର୍ ଦେବାନି। ଯଦି ସେଇଟା ଗ୍ରେଟର୍ ଦେନ୍ ଜିରୋ ହେଲା ବା ଶୂନ ଅପେକ୍ଷା ବଡ଼ ହେଲା ତେବେ ମୂଳଦ୍ୱୟ ବାସ୍ତବ ସଂଖ୍ୟା ଆଉ ପରସ୍ପର ଠାରୁ ପୃଥକ ହେବେ, ରିଏଲ୍ ନମ୍ବର ହେବେ, ଆଉ ଡିଫରେଣ୍ଟ ହେବେ, ଅଲଗା ଅଲଗା ହେବେ, ସେମ୍ ନମ୍ବର ମିଳିବ ନାହିଁ। ମନେ ରହିଲା, ଡି ଗ୍ରେଟର୍ ଦେନ୍ ଜିରୋ ହେଲେ ମୂଳଦ୍ୱୟ ବାସ୍ତବ ସଂଖ୍ୟା ଆଉ ପରସ୍ପର ଠାରୁ କ'ଣ ହେବ, ପୃଥକ ହେବ। ଆଚ୍ଛା, ଯଦି ଡି ପୂର୍ଣ୍ଣବର୍ଗ ସଂଖ୍ୟା ହେଲା, ପୂର୍ଣ୍ଣବର୍ଗ ସଂଖ୍ୟା କ'ଣ କହିଲେ, ମନେକର ଆମେ ୱାନ୍ କହିବା, ଫୋର୍ କହିବା, ସିକ୍ସଟିନ୍ କହିବା, ଯାହାର ଆମେ ବର୍ଗମୂଳ ଆମେ ପାଇବା। ବର୍ଗମୂଳ ଗୋଟା କ'ଣ, ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ହୋଇଥିବ, ତାକୁ ଆମେ ପୂର୍ଣ୍ଣବର୍ଗ ସଂଖ୍ୟା କହିବା। ତାମାନେ ଡିଟା ଯଦି ପୂର୍ଣ୍ଣବର୍ଗ ସଂଖ୍ୟା ହେଲା ତେବେ ବିଜୟଦ୍ୱୟ କ'ଣ ହେବ, ପରିମେୟ। କ'ଣ ହେବ, ବିଜୟଦ୍ୱୟ ପରିମେୟ। ତାପରେ ଦେଖ ଆଉ କ'ଣ ଅଛି, ଡି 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 ଯଦି ପୂର୍ଣ୍ଣବର୍ଗ ନ ହେଲା ତେବେ କ'ଣ ହେବ, ବିଜୟଦ୍ୱୟ ଅପରିମେୟ। ଯଦି ଡିଟା, ଏ ଯେଉଁ ଡି ଗ୍ରେଟର୍ ଦେନ୍ ଜିରୋ, ଡି ଗ୍ରେଟର୍ ଦେନ୍ ଜିରୋରେ ତୁମ ତିନିଟା କେସ୍ ଅଛି। ଡିଟା ଯଦି ଜିରୋ ଅପେକ୍ଷା ବଡ଼ ହେଲା ତେବେ ବାସ୍ତବ ସଂଖ୍ୟା ଆଉ ପରସ୍ପର ଭିନ୍ନ ହେବ, ବାସ୍ତବ ହେବ ଯେ ସେ ବାସ୍ତବଟା ପରିମେୟ ନା ଅପରିମେୟ। ଯଦି ଡିଟା ଜିରୋ ଅପେକ୍ଷା ବଡ଼ ହେଲା ଆଉ ପୂର୍ଣ୍ଣବର୍ଗ ସଂଖ୍ୟା ହେଲା ତେବେ ବିଜୟଦ୍ୱୟ ପରିମେୟ ହେବେ। ପରିମେୟ ଜାଣିଛ, ଯାହାକୁ ଆମେ ପି ବାଇ କ୍ୟୁ ଆକାରରେ ଲେଖିପାରିବା। ଆଚ୍ଛା, ଡି ପୂର୍ଣ୍ଣବର୍ଗ ନ ହେଲେ ବିଜୟଦ୍ୱୟ ଅପରିମେୟ ହେବ, ଯେମିତିକି ଅପରିମେୟ କ'ଣ, ରୁଟ୍ ଟୁ, ରୁଟ୍ ଥ୍ରୀ, ଏସବୁ ବିଷୟରେ ଜାଣିଥିବ। ଆଚ୍ଛା, ଯଦି ଡି ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଜିରୋ ହେଲା ତେବେ କ'ଣ ହେବ, ଯଦି ଡି ଜିରୋ ହେଲା ମୂଳଦ୍ୱୟ ବାସ୍ତବ ସଂଖ୍ୟା ଏବଂ ଏକ ଏବଂ ଅଭିନ୍ନ ହେବେ। ଡି ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଜିରୋ ହେଲେ ମୂଳଦ୍ୱୟ କ'ଣ ହେବ, ବାସ୍ତବ ସଂଖ୍ୟା ହେବେ, ଆଉ କ'ଣ, ଏକ ଏବଂ ଅଭିନ୍ନ ମାନେ ଗୋଟେ,
टू हम तो दुटाक टू हम थ्री हम तो दुटाक थ्री हम यही हम जदि डी जीरो है मूलदय वास्तव संख्या एक एवं अभिन्न है मैंने गोटे संख्या दी थर बाहर अच्छा जदि डी जीरो लेस देन जीरो है तेज कौन हम जदि डी लेस देन जीरो है मूलदय वास्तव संख्या हे ना मैंने कौन है अबास्तव है जेकोसी दुईघात समीकरण विजयोदय आलफा और बीटा हेले अच्छा बेले बेले कौन हुए क्वेश्चन रे आलफा दे थी बीटा दे थी समीकरण निर्णय कर से समीकरण गठन करने सूत्रटी हूँ एक्स स्क्वायर माइनस आलफा प्लस बीटा होल इंटू एक्स प्लस आलफा बीटा इक्वल टू जीरो यही सूत्रटी मन रख प्रायतः यही क्वेश्चन आसे एक्स स्क्वायर माइनस अल्फा प्लस बीटा होल इंटू एक्स प्लस अल्फा इंटू बीटा अल्फा बीटा दे थे आउ गोटे गोटे केस रे कौन दिए विजयोदय जोगफल दे थो आउ गुणफल दे थो जदि जोगफल दे थो अल्फा प्लस बीटा जगार आम तोगफल पकईदे अल्फा इंटू बीटा जगार विजयोदय गुणफल पकईदे यही भाव में आम समीकरण टी गठन कर मूल दे थोड़ा समीकरण गठन करापर आम नेक्स्ट पॉइंट को जी लिखाई ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी एक जीरो दुईघात समीकरण विजयोदय समीकरण विजयोदय परस्पर जोगात्मक विलोमी कहे जोगात्मक विलोमी छोट क्लास पढ़ी थी दुईर जोगात्मक विलोमी के माइनस दुई हाँ से प्लस थ्री माइनस थ्री माइनस थ्री प्लस थ्री माइनस एम सब हम विजयोदय जोगात्मक विलोमी हेले अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू जीरो गोटे प्लस थब गोटे माइनस थब तेबे कौन हम विजयोदय जोगफल जीरो हम बी इक्वल टू जीरो हम जदि अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू जीरो हम तेबे बी मध्ये जीरो हम केमिते हम अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू आम जानचे माइनस बी बाय ए विजयोदय जोगफल इक्वल टू माइनस बी बाय ए सो अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू जीरो हेले आम अल्फा प्लस बीटा जगह माइनस बी बाय ए लिखिदे एटा हराई सेपट जाए कौन हम गुणा हम जो गुणा हम जीरो हो माइनस बी इक्वल टू जीरो बी इक्वल टू अल्सो जीरो अच्छा सेमती आउ जदि आम कह गोटा समीकरण दुईघात समीकरण बी इक्वल टू जदि जीरो क्वेश्चन बुले कि लिखे जदि बी इक्वल टू जीरो हम तेज आम अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू जीरो कहींपर जापाल जदि अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू जीरो हम तेज बी इक्वल टू जीरो हम जदि बी इक्वल टू जीरो हम तेज अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू जीरो हम अच्छा विजयोदय परस्पर गुणनात्मक विलोम हेले जमी कह गोटा टू बै थ्री है गोटा थ्री बै टू एमती हम जदि तेज कौन हम अल्फा इंटू बीटा इक्वल टू वन हम कारण टू बै थ्री इंटु मनकर मु लिखी टू बै थ्री तापर लिखी इंटु कर थ्री बै टू कौन हम कटाकटी एक होनी दुई के दुई तीन के तीन एक होने विजयोदय परस्पर गुणात्मक विलोम हेले अल्फा इंटु बीटा इक्वल टू वन हम अच्छा अल्फा इंटु बीटा इक्वल टू वन अल्फा इंटु बीटार फर्मूला कौन सी वाई ए सी वाई ए लिखिले एटा एपटे हराई दब से कौन हम गुणा हम एक सी इक्वल टू ए एवं विपरीत क्रमे ए इक्वल टू सी हम जान अल्फा इंटू बीटा इक्वल टू वन एक्वल टू सी हम जदि ए इक्वल टू सी हम तेज अल्फा इंटू बीटा इक्वल टू वन हम यहाँ तुम मन रख एवं आम जा परीक्षा प्रदीप पाख परीक्षा प्रदीपर क्वेश्चन आंसर आम डिस्कसन करवा पहले देख ये दुईघात समीकरण आसी जा तादर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हमें डिस्कशन करिया बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन आउ टिके ताको जूम कर देबा एबे समस्त को देखा जाउची फर्स्ट क्वेश्चन क्यों शर्त रे एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस ए इक्वल टू जीरो समीकरण टी एक दुईघात समीकरण हो तापाई शर्त कौन कहला पिले एबे त आमे पढ़ीजे तो कंडीशन आमर कौन है तो बोली भागुच ऑप्शन दे ए नॉट इक्वल टू जीरो बी नॉट इक्वल टू जीरो सी नॉट इक्वल टू जीरो ए प्लस बी प्लस सी इक्वल टू जीरो तेज कौन हम जान ला कौन हम
କିନ୍ତୁ ଆମର ଆନ୍ସର କ'ଣ ଦେଇଛି? ତୁମେ କହିଲ ଗୋଟେ, ଆନ୍ସର ଦେଲା ଗୋଟେ, ଆନ୍ସର ଆଉ କ'ଣ ହେବ? ଏଇଟା ସି ନଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଜିରୋ। କ'ଣ ପାଇଁ ହେଲା? ଏଠି ସିଟା ହେଉଛି ଏ, ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ସହଗ କେତେ? ଏ। ଆମେ ଯେଉଁ ପଢ଼ିଥିଲେ କ'ଣ ହେବ, ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ସହଗଟା ଜିରୋ ହେବ ନାହିଁ। ତା'ମାନେ ଏଠି ଏମିତି ମଧ୍ୟ ଲେଖିଲା ଯେଉଁ ସି ନଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଜିରୋ ଯେଉଁଟାକି ଆନ୍ସର ଦେଇଛି, ସେଇଟା ଆମେ ଯଦି ନ ଲେଖି, ଯଦି ଏଠି ଥାଆନ୍ତା କ'ଣ, ଏ ଥାଆନ୍ତା, ଆମେ ଲେଖିଥାନ୍ତେ କ'ଣ, ଏ ନଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଜିରୋ, ସେଇଟା ଭଲ ହୋଇଥାନ୍ତା। ଏଠି କୋଶ୍ଚିନ୍ଟି ଏଇଭଳିଆ ଦେଇଛି, ତେଣୁକରି ଆମକୁ ଲେଖିବାକୁ ପଡ଼ିବ ଏଇଗୁଡ଼ା। କିନ୍ତୁ ଏଠି ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ସହଗ କେତେ? ୱାନ୍। ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ସହଗ କେତେ? ୱାନ୍। ଯଦି ଏଠି ଏ ଦେଇଥାନ୍ତା, ଆମେ ଲେଖିଥାନ୍ତେ ଏ ନଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଜିରୋ। ଆଚ୍ଛା ହଉ, ଆମେ ସେକେଣ୍ଡ କୋଶ୍ଚିନ୍କୁ ଯିବା। ସେକେଣ୍ଡ କୋଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ ଦେଇଛି? ସେକେଣ୍ଡ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଦେଇଛି ଏ ଏନ୍ ଏକ୍ସ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏନ୍, ଏ ଏନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଏକ୍ସ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍, ଏଇଭଳିଆ ଦେଇଛି। ଏ ସମୀକରଣର କେତୋଟି ବୀଜ ଅଛି ଆମେ କେମିତି ଜାଣିବା? ଦେଖ, ମୁଁ ତୁମକୁ କହିଥିଲି ଯେମିତିକି ଦୁଇ ଘାତ ସମୀକରଣର କେତୋଟା ବୀଜ ଅଛି? ଦୁଇ ଘାତ ସମୀକରଣ ଦୁଇଟି ଅଛି, ତେଣୁକରି ଆର ଘାତ କେତେ ଆମେ ଦେଖିବା। ଆର ଘାତ କେତେ ଅଛି? ସର୍ବାଧିକ ଘାତ କେତେ ଅଛି? ଏନ୍ ଅଛି। କେତେ ଅଛି? ଏନ୍ ଅଛି। ଆମେ ଏନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍, ଏନ୍ ମାଇନସ୍ ଟୁ, ଏନ୍ ମାଇନସ୍ ଥ୍ରୀ, ଆମେ ଯାହା ବି କରିବା ସେସବୁ କ'ଣ, ଏସବୁ ହେଉଛି ଏନ୍ରୁ ସାନ। ତେଣୁକରି ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ସବୁଠାରୁ ବଡ଼ ହେଉଛି ଏନ୍, ତେଣୁକରି ଆର କେତେଟା ବୀଜ ରହିବ? ଏନ୍ଟି। ବୁଝିହେଲା? ତାପରେ ଆମେ ତିନି ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍କୁ ଯିବା। ତିନି ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ କହିଛି? ତିନି ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ କହିଛି ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ କେ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଟୁଏଲ୍ଭ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଜିରୋ। ସମୀକରଣର ଗୋଟିଏ ବୀଜ ଥ୍ରୀ ହେଲେ କେର ମାନ କେତେ? ଆଚ୍ଛା ବାହାର କଲ, ଗୋଟିଏ ବୀଜ ଥ୍ରୀ ହେଲେ, ଗୋଟିଏ ବୀଜ ଥ୍ରୀ ହେଲେ ମାନେ କ'ଣ, ଏକ୍ସ ବଦଳରେ ଆମେ କେତେ ପକେଇବା? ଥ୍ରୀ ପକେଇବା। ଏଠି ତୁମେ ନିଜେ ନିଜେ ବାହାର କରିପାରିବ, ଏଠି ଥ୍ରୀ ପକେଇଲେ ଥ୍ରୀର ସ୍କୋୟାର କେତେ ହେଲା? ନାଇନ୍। ନାଇନ୍ ମାଇନସ୍ ଏଠି କେତେ ହେବ? ଥ୍ରୀ ଥ୍ରୀ କେ, ଏଇଟା ଟୁଏଲ୍ଭ ହେବ। ଏଠି ନାଇନ୍ ହେଲା ପରେ ନାଇନ୍ ଆଉ ଟୁଏଲ୍ଭ ମିଶି କେତେ ହେବ? ଟ୍ୱେଣ୍ଟି ୱାନ୍। ଟ୍ୱେଣ୍ଟି ୱାନ୍ ସେପଟକୁ ଗଲେ କେତେ ହେବ? ମାଇନସ୍ ଟ୍ୱେଣ୍ଟି ୱାନ୍। ଏପଟରେ କେତେ ଥିବ? ମାଇନସ୍ ମାଇନସ୍ ଥ୍ରୀ କେ, ସେପଟରେ ମାଇନସ୍ ଟ୍ୱେଣ୍ଟି ୱାନ୍। ସୋ ମାଇନସ୍ ମାଇନସ୍ କଟିଯାଇପାରିବ, ନହେଲେ କେ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଟ୍ୱେଣ୍ଟି ୱାନ୍ ମାଇନସ୍ ଟ୍ୱେଣ୍ଟି ୱାନ୍ ଡିଭାଇଡ଼ ହେଇ କେତେ ହେବ? ସେପଟେ ମାଇନସ୍ ଥିବ, ଏପଟେ ମାଇନସ୍ ଥିବ, କଟାକଟି ହେଲେ କେତେ ହେବ? ପ୍ଲସ୍ ସେଭେନ୍ ହେବ। ଆନ୍ସର୍ କେତେ? ସେଭେନ୍। ବୁଝିହେଲା? ତାପରେ ଆମେ ଯିବା କୋଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର ଫୋର୍କୁ। କୋଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର ଫୋର୍ରେ କହିଲା, ନିମ୍ନୋକ୍ତ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁ ସମୀକରଣର ଗୋଟିଏ ମୂଳ ଦୁଇ ଓ ମୂଳର ସମଷ୍ଟି ଜିରୋ ଅଟେ? କ'ଣ କହିଲା, ଏଇ ଯେଉଁ ସମୀକରଣ ଗୁଡ଼ିକ ଦେଇଛି କ'ଣ ଦେଇଛି? ଏ ଯେଉଁ ତଳେ ସମୀକରଣ ଗୁଡ଼ିକ ଲେଖା ହେଇଛି, ସେ ସମୀକରଣର ଗୋଟିଏ ମୂଳ ଦୁଇ ଓ ମୂଳର ସମଷ୍ଟି ଜିରୋ, କହିଲ କେଉଁଟା ଆନ୍ସର ହେବ? ଯଦି ଏଠି ଆମେ ଟୁ କରିବା, ଦେଖ ଏଠି ଟୁ ପକେଇଲେ, ଟୁର ସ୍କୋୟାର କେତେ? ଫୋର୍। ଫୋର୍ ପ୍ଲସ୍ ଫୋର୍ କେତେ ହେଲା? ଏଇଟ୍ ହେଇଯାଉନି, ଏଇଟା ହେବ କି ହେବନି? ସୋ ଏଠି ଦେଖ, ଏଇଟି ପକେଇବା, ଟୁର ସ୍କୋୟାର ଫୋର୍, ଫୋର୍ ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ କେତେ? ଜିରୋ। ତାହେଲେ ଏଇଟ୍ ହେଉଛି, ଆନ୍ସର୍ କେତେ ହେବ? ବି। ବୁଝିହେଲା? ଆଚ୍ଛା ଆମେ ଯିବା ପାଞ୍ଚ ନମ୍ବର ପାଖକୁ। ପାଞ୍ଚ ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ ହେଉଛି ଥ୍ରୀ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଟୁ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଜିରୋ, ସମୀକରଣର ମୂଳଦ୍ୱୟର ସ୍ୱରୂପ କ'ଣ? ବଢ଼ିଆ କୋଶ୍ଚିନ୍। ମୂଳଦ୍ୱୟର ସ୍ୱରୂପ ଆମେ ଫର୍ମୁଲା କ'ଣ ଜାଣିଥିଲେ, ବି ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏ ସି। ସୋ ଏଠି ଆମେ ସେଇ ଫର୍ମୁଲା ପକେଇଦେବା। ଦେଖ ଏଠି ବି କେତେ, ଏ ବି ସି କେତେ କହିଲ? ଏ ହେଉଛି ଥ୍ରୀ, ବି ହେଉଛି ମାଇନସ୍ ଟୁ, ସି ହେଉଛି ପ୍ଲସ୍ ଟୁ, ଖାଲି ଟୁ। ବି ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏ ସି, ବି କେତେ? ମାଇନସ୍ ଟୁ। ସୋ ମାଇନସ୍ ଟୁର କ'ଣ ନେବା, ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏ କେତେ? ଥ୍ରୀ। ସି କେତେ? ଟୁ। କେତେ ହେଲା ମାଇନସ୍ ଟୁର ସ୍କୋୟାର କେତେ ହେଲା?
प्लस फोर माइनस चार तीन बार बार दुनिया कत चबीश कत फोर माइनस माइनस ट्वेंटी फोर कत आंसर माइनस ट्वेंटी। अच्छा जदि माइनस ट्वेंटी है कौन डी लेस देन जीरो ना ग्रेटर देन जीरो ना इक्वल टू जीरो लेस देन जीरो कारण माइनस है जदि लेस देन जीरो तबे आम कह कौन अबास्तव असमान तमें यहाँ हूँ आमर आंसर। तापर आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा देख क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स कही के क्यों मानपाई एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स प्लस के इक्वल टू जीरो रो विजयोदय वास्तव ओ असमान हेबो के क्यों मानपाई वास्तव असमान। अच्छा वास्तव असमान पाई आम कौन कंडीशन कर डी इक्वल्स टू जीरो डी इक्वल्स टू जीरो कर ना थले कर थले भूली जाइछ जे के रो केउ मान पई एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स प्लस के इक्वल टू जीरो रो विजयोदय वास्तव ओ असमान हेबो जदि वास्तव समान लिखि थांदा तमे कोन कर दे थांदो डी इक्वल टू जीरो पकेगि माइनस एटा बी स्क्वायर माइनस फोर एस करी यही क्षेत्र में कौन हम लिखाई के ग्रेटर दैन एंड इक्वल्स टू फोर ग्रेटर दैन और इक्वल्स टू फोर यही गोटाक आमर आंसर हम ना कौन हम के लेस दैन फोर हम आंसर तम छ नंबर आंसर हम डी। लेस देन फोर हेले कौन हम पे कह ये माइनस हो। अच्छा माइनस हेले तुमर ये एक्स रूल्य कौन रो विजय जो डी बाहर बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी से कौन हम डी कौन हम ग्रेटर देन ना लेस देन हम एमें कही डी देख डी ग्रेटर देन जीरो डी ग्रेटर देन जीरो हम हेले तुमर विजयदय कौन है वास्तव संख्या आउ परस्पर ठार् पृथक है यही फर्मूला गुड़िक तुम मन रख कन्फ्यूज हवार ना देन आम जीवा क्वेश्चन नंबर सेवेन। क्वेश्चन नंबर सेवेन कौन कही के रो क्यों मानपाई नाइन एक्स स्क्वायर माइनस ट्वेंटी फोर एक्स प्लस के एक जीरो समीकरण विजयदय वास्तव और सामान अटंती एटा तुमको इजी आसो कह देख कहीं आसो वास्तव सामान कह मैंने डी इक्वल टू जीरो तुम पकईदेव डी फॉर्मूला कौन बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी बी के माइनस ट्वेंटी फोर सो माइनस ट्वेंटी फोर स्क्वायर बी स्क्वायर माइनस फोर इंटु ए के नाइन इंटु सी के अच्छा चौबीस स्क्वायर के चौबीस स्क्वायर के कते हो आईटा के फोर इंटु थर्टी सिक्स के इक्वल टू के जीरो मैंने जदि आम बाहर करवा के फाइव सेवेंटी सिक्सटा सेपट पल एपट प्लस माइनस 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 कटिज के इक्वल्स टू फाइव सेवेंटी सिक्स डिवाइड बाय थर्टी सिक्स आंसर आम के हम सिक्सटीन हम तेना सात नंबर ए हूँ आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन को आम जीवा बुझीपार पे नेक्स्ट क्वेश्चन आम रहा आठ नंबरटा जदि माइनस फाइव जदि माइनस फाइव टू एक्स स्क्वायर प्लस पी एक्स टू एक्स स्क्वायर प्लस पी एक्स माइनस फिफ्टीन इक्वल जीरो समीकरण गोटे बीज तेज एक्स रूल्य आम माइनस फाइव पकई पार तेबे पी एक्स स्क्वायर प्लस एक्स प्लस के इक्वल्स टू जीरो समीकरण विजयदय वास्तव
ବୁଝିଦେବ କ'ଣ ହେଇଛି ସମାନ ଅବାସ୍ତବ ହେବେ। ତେବେ କେ ର ମାନ କେତେ ସେଇ ଫର୍ମୁଲା ଆମେ ପକେଇବା। ସେ କହିଛି ଆର ବିଜୟ କହିଛି କେତେ ମାଇନସ ଫାଇଭ। ଏଠି ଆମେ ଯଦି ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟ ମାଇନସ ଫାଇଭ ପକେଇବା, ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟ ମାଇନସ ଫାଇଭ ପକେଇଲେ ତୁମର ପି ର ମୂଲ୍ୟ ଆମେ ପାଇଯିବା। ପାଇବା ନା ପାଇବାନି? ପାଇଯିବା। ଏଠି ଅଜ୍ଞାତ ରାଶି କହିଲେ କ'ଣ ପିଟା ହିଁ ଅଛି। ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟ ଆମେ କେତେ ପକେଇଦେବା? ମାଇନସ ଫାଇଭ। ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ମାଇନସ ଫାଇଭ ପକେଇଦେବା, ପି ର ମୂଲ୍ୟ ପାଇବା। ପି ର ମୂଲ୍ୟ ପାଇଲେ ଏଠି ପି ଜାଗାରେ କ'ଣ ପକେଇଦେବା? ତା'ର ମୂଲ୍ୟ ପକେଇବା। ପି ଜାଗାରେ ତା'ର ମୂଲ୍ୟ ପକେଇବା। ତେବେ ସେ କହିଛି ସମୀକରଣର ବିଜୟୋଦୟ ସମାନ ବାସ୍ତବ। ବାସ୍ତବ ସମାନ ପାଇଁ ଆମେ କଣ୍ଡିସନ କ'ଣ ରଖିଥିଲେ? ଏଇଠି ଦେଖ, ବାସ୍ତବ ଆଉ ସମାନ ଡି ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଜିରୋ ହେଲେ ତା'ମାନେ ଡି ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ କ'ଣ କରିଦେବା? ଜିରୋ କରିଦେବା। ଏଠି ଡି କେମିତି ହେବ? ଡି କେମିତି ବାହାରିବ? ଏଠି ଆମେ ଦେଖ ପି ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ଇଣ୍ଟୁ ପି ଏକ୍ସ, ଦେଖ ପ୍ଲସ୍ ପି ଏକ୍ସ, ଆକୁ ଦେଖ ଭାଙ୍ଗିଦେବ। ପି ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ପି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ କେ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ। ବି ସ୍କୋୟାର ଆମର ଡି ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଜିରୋ ହେବ। ତା'ମାନେ ଡି କେତେ? ଡିଟା ଜିରୋ। ଡିର ସୂତ୍ର କ'ଣ? ବି ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏ ସି। ଏଠି ବି କେତେ? ବି କେତେ? ୱାନ୍। ଏକ୍ସର ସହକ କେତେ? ଏଠି ୱାନ୍ ଅଛି। କ'ଣ ପି ଗୁଣା ହେଲା ପରେ ପି ହେଇଯାଇଥିବ। ସୋ ବି ବଦଳରେ ଆମେ ପି ପକେଇବା। ବି ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏ କେତେ? ସେଇ ପି। ଫୋର୍ ଇଣ୍ଟୁ ପି ଇଣ୍ଟୁ ସି, ସି କେତେ? କେ। ଏମିତି କଲେ ଆମେ କ'ଣ ପାଇବା? କେ ର ମୂଲ୍ୟ ପାଇଯିବା। ତେବେ କେ ର ମୂଲ୍ୟ ଏଠି କେତେ ବାହାରିବ କହିଲ? କେ ର ମୂଲ୍ୟ ବାହାରିବ ସେଭେନ୍ ବାଇ ଫୋର୍। ବୁଝିପାରିଲ? ଯଦି ତୁମେ ଚାହିଁବ ଆଧିଅରେ ମଧ୍ୟ ଆନ୍ସର୍ ଦେଇଛି, ତା ପାଖକୁ ଯାଇପାରିବ ଆଉ ଦେଖିପାରିବ। କିନ୍ତୁ ଆଧିଅରେ ତା'ର ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ ପରୀକ୍ଷା ପ୍ରତିକ୍ର ଦେଇନି, ତୁମେ ନିଜେ ହିଁ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତେବେ ଆମେ ନେକ୍ସଟ କୋଶ୍ଚିନ୍କୁ ଯିବା। ଦଶ ନଅ ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍। ନଅ ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ ଯେଉଁ ଦେଇଛି, ଏଇଭଳିଆ କୋଶ୍ଚିନ୍ ପ୍ରାୟ ଆସେ। ରୁଟ୍ ଓଭର୍ ଅଫ୍ ସିକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ରୁଟ୍ ଓଭର୍ ଅଫ୍ ସିକ୍ସ, ଏମିତି ସବୁ ଦେଇଛି। ଯେଉଁ ଆର ବର୍ଗମୂଳ, ତା'ର ବର୍ଗମୂଳ, ଏମିତି ସବୁ ପ୍ଲସ୍ କରି ଆର ମାନ ଆମେ କେତେ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବା? ଆର କୋଶ୍ଚିନ୍ର ଆନ୍ସର୍ ହେବ ଥ୍ରୀ ହେବ। କ'ଣ ହେବ? ଥ୍ରୀ ହେବ। କ'ଣ ପାଇଁ ଥ୍ରୀ ହେବ ପିଲେ? ଆର ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ଟା ମୁଁ ପୁରୁଣା ଭିଡ଼ିଓ ଗୁଡ଼ା କରିଥିଲି, ତା ଦେହରେ ଦେଖିବ, ଯେଉଁଥିରେ କି ତୁମର ବିଭିନ୍ନ ନମ୍ବର ପକାଇକି ତୁମକୁ କରାଇଥିଲି ପୁରୁଣା ଭିଡ଼ିଓ, ତା ଦେହରୁ ଦେଖିକି ତୁମେ ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ ପାଇପାରିବ। ଆଗକୁ ଆମେ ଯିବା। ଆର ମାନ ମନେ ରଖ କେତେ ହେବ? ଥ୍ରୀ ହେବ। ଫୋର୍ ହେବନି, ମାଇନସ୍ ଥ୍ରୀ ହେବନି, ଥ୍ରୀ ପଏଣ୍ଟ ଫାଇଭ୍ ହେବନି, କ'ଣ ହେବ? ଥ୍ରୀ ହେବ। କୋଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର ଟେନ୍କୁ ଯିବା। କୋଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର ଟେନ୍ କହିଲା ଟୁ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ କେ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଫୋର୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ। ସମୀକରଣର ଗୋଟିଏ ମୂଳ ଟୁ ହେଲେ ଅନ୍ୟ ମୂଳଟି କେତେ? ଆଚ୍ଛା, ଯେହେତୁ ଦୁଇ ଘାତ ସମୀକରଣର, ତେଣୁକରି ଆମେ କ'ଣ କରିବା? ଦୁଇଟି ମୂଳ ଥିବ, ଗୋଟିଏ ଯଦି ମୂଳ ଦୁଇ ହେବ ଅନ୍ୟଟି କେତେ ହେବ? ଏକ୍ସ ଜାଗାରେ ଆମେ କେତେ ପକେଇଦେବା? ଟୁ ପକେଇଦେବା। ଏକ୍ସ ଜାଗାରେ ଟୁ ପକେଇଲେ କ'ଣ ବାହାରିବ? କେ ର ମୂଲ୍ୟ ବାହାରିବ? କେ ର ମୂଲ୍ୟ ବାହାରିଲେ କ'ଣ ହେବ? ଏଇଭଳି କୋଶ୍ଚିନ୍ରେ ପିଲେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା? ସର୍ଟକଟ୍ ନେବା। କ'ଣ କ'ଣ ସର୍ଟକଟ୍ ନେବା କହିଲ? ଏଠି କ'ଣ ଦେଇଛି? ବିଜୟ ଗୋଟେ ଦେଇଛି। ଏଠି ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା ପକେଇଲେ ସୂତ୍ର ପଡ଼ିବ ମାଇନସ୍ ବି ବାଇ ଏ, ଯେଉଁଟାକି କେ ର ମୂଲ୍ୟ ଆମେ ପାଇବାନି, ତେଣୁକରି ଅସୁବିଧା ହେବ। ଯଦି ଆମେ ଏଠି ପକେଇବା ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା, ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା ଆମେ କେତେ କହିଥିଲେ? ସି ବାଇ ଏ। ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା ସି ବାଇ ଏ। ଦେଖ ଏଠି ଆଲଫା କେତେ? ମନେକର ଗୋଟେ ମୂଲ୍ୟ ଦେଇଛି, ଟୁ ଦେଇଛି। ଟୁ ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ସି କେତେ? ଏଠି ସି ହେଉଛି ଫୋର୍, ଏ କେତେ? ଟୁ। ଚାରି ବାଇ ଦୁଇ କେତେ ହେଲା? ଦୁଇ। ତାହେଲେ ଏଠି ହେଲା ଟୁ ହେବ, ଟୁ ବିଟା ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ହେବ। ଯଦି ସି ବାଇ ଏ ହରିବା, ବିଟା ଇକ୍ୱାଲ୍ସ କେତେ ହେବ? ଏଠି ଟୁ ଅଛି, ଏଠି ଦୁଇ ଗୁଣା ହେଇଛି, ଏପଟେ କ'ଣ ହେବ? ହରା ହେବ। ହରା ହେଲେ କଟା ହେଲେ କେତେ ହେବ? କେତେ ହେବ ଆନ୍ସର? ୱାନ୍। ତା'ମାନେ ଦଶ ନମ୍ବର ଡି ହେବ ଆନ୍ସର। ତାହେଲେ ଆମେ ସର୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ କଲେ ଦଶଟା। ଆଉ ସବୁ ଯେଉଁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଅଛି ସେ ମଧ୍ୟ ସେଇଭଳିଆ ହେବ, ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ତା ପୂର୍ବରୁ ଆମେ ଲଙ୍ଗ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ମଧ୍ୟ କିଛି ଡିସ୍କସନ୍ କରିଦେବା, କାରଣ ସର୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆମେ ଦଶଟା ଯେଉଁ ଡିସ୍କସନ୍ କଲେ ସେଇଭଳିଆ ପ୍ରାୟ ଆସିବ, ତେଣୁକରି ଆମେ ଲଙ୍ଗ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ପାଖକୁ ଯିବା। ଲଙ୍ଗ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ମଧ୍ୟ କିଛି ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା, ଯେଉଁଟାକି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ। ଦେଖ ଆସିଯାଇଛି ଲଙ୍ଗ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍। ଲଙ୍ଗ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ରେ ଦେଇଛି ପୂର୍ଣ୍ଣ ବର୍ଗରେ ପରିଣତ କରି ସମାଧାନ କର।
14x² प्लस ax माइनस 3 इक्वल टू 0 से कहे पूर्ण वर्ग रे परिणत कर समाधान कर, पूर्ण वर्ग रे परिणत कर समाधान कर। ये जो क्वेश्चन आर वीडियो मध्ये मु तुमको करैछि, किंतु एटा मध्ये मु तुमको डिस्क्राइब कर दउछि। आर पांचटा खंडे वीडियो होइछि, तुमने देखि परियो हमर गुरुकुल नॉलेज जीके चैनल को जाएगी। आम दुईटा भाग कर जमीक आम जाचे ध्रुवक पद को ये जो समीकरण देला आम जाना ये ए के हूँ 14 बी हूँ के कौन पाई आम 14 कहले एक्स स्क्वायर सहग हूँ ए, एक्स रहग हूँ बी, खाली जी रहा सी तमें ये ए के हूँ 14 बी के हूँ वा सी के सी हो तुम माइनस 3। जदि ए सब हारीगला तेज आम कौन करवा पूर्ण वर्ग परिणत करने जो समाधान अच्छे सूत्र प्रथम मन रख ये गोटे प्रणाली देखिए मुझे आउ गए प्रणाली कहूँ कौन कर प्रथम आम ध्रुवक पद को दक्षिण पार्श्व को नवा ध्रुवक पद कौटा जोटा कि आम कहे कौन कन्स्टाट कन्स्टाट कौटा माइनस 3 ध्रुवक पद को आम जब दक्षिण पार्श्व को नवा से जो प्लस 3 तापर आम करवा उभय पार्श्वे 4a गुणवा कौन करवा 4a गुणवा 4 इंटु ए दैट मीनस 4 इंटु ए हूँ के 14 सो 14 चौ 56 56 एपटे गुणवा एपटे गुणवा एपटे 3 पलै आसपर गुणवा बुझिपाल ए भाया आम कर आगुरी ए गुणा किसी दरकार नहीं आग सी नब सेपट 4a गुणव तापर कौन कर एई अच्छा पिले 4a काहीं गुणवा यही जो संख्याटा अच्छी आपको गोटा पूर्ण वर्ग संख्यार परिणत करने कौन करवा वर्ग संख्या पूर्ण करने आम 4a गुणुचे ये कि गुणीन कौन कर हरीदी से गोटा कथा ए हरीदे हम जदि आम 14 आदि हरीदे ये खाली 1x² खाली एक्स स्क्वयर रही जाटा मैं पूर्ण वर्ग हो पार एमती बाहर पार यहाँ कितना विकल्प प्रणाली। अच्छा हो से जो विकल्प प्रणाली करी से विकल्प प्रणाली आम बुझे चेष्टा करवा करने फास्ट सी कौन कर ध्रुव पद को दक्षिण पार्श्व नहीं तुम्हें कितना नहीं जापर नहीं गले माइनस 3 सेपट जाए प्लस 3 होपर कौन कर उभय पार्श्व फो मान ए हरीदे ए मीनस 14 14 हरीदे हरीदे यहाँ गोटे वर्ग संख्या एक्स स्क्वायर बाय 14 14 एक्स स्क्वायर बाई 14 गले 14 14 गला ये एक्स बाई 14 होगा ये माइनस 3 बाई 14 होगा। नेक्स्ट स्टेप रे 3 बाई 14 बा ध्रुवक पद को आम दक्षिण पार्श्व को आणुचे लेफ्ट साइड रोच एक्स स्क्वायर प्लस एक्स बाई 14 इक्वल्स टू 3 बाई 14 ये रहा। अच्छा ये जो आम करूचे क्वेश्चन कहे पूर्ण वर्ग में परिणत कर समाधान कर तेणुक आम बोथ साइड को वर्ग में परिणत करवा दरकार कले बेटर एबे आमे कौन करिबा आम पाखे अच्छे एक्स स्क्वायर अच्छे एक्स बाय 14। अच्छा ये कौन कहार वर्ग हो पार कि हाँपाई कौन करा पड़ो तेणुक आम गोटे फर्मूला पकईवा केमी फर्मूला बनवा यही फर्मूला करवा जदि ये प्लस साइन रोचे तेज आम ए प्लस बी रोल स्क्वायर फर्मूला पकईवा जदि माइनस रोच ए माइनस बी रोल स्क्वायर यही फर्मूला पकईवा ये देख पे ये जेहतु प्लस अच्छी आम ए प्लस बी रोल स्क्वायर करने चेस्टा कर ए प्लस बी रोल स्क्वायर। अच्छा ये एक्स स्क्वायर जो अच्छी आम एक्स स्क्वायर रोल स्क्वायर नहीं पार एक्स रोल स्क्वायर ने अच्छा तापर जो लिखाई एक्स बाई 14 एक्स बाई 14 आपको आम को कौन कर 2 इंटु ए इंटु बी कर 2 इंटु ए इंटु बी कौटू आने जेहतु ना आदि गोटा 2 गुणी दवा आ गोटा 2 हरीदा हो दुई गुणी कि दुई हरीदे कटाकटी हो एक्स बै 14 हो तेणुक मुँ कौन कली एक्स बै 14 दुई गोटा गुणी देली दुई गोटा हरीदे जो दुई हरीदे 14 दुनिया 28 हो गला तमाने हेला कौन 2 इंटु ए हूँ एक्स बी हूँ के 1/28 तमाने एक्स बै 14 कनभर्ट हो गला 2 इंटु ए इंटु बी तुम्हें जाच ए प्लस बी र
ए प्लस बी होल स्क्वायर फॉर्मूला कौन ए स्क्वायर प्लस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर। अच्छा एटा को हमें टू ए बी तो करदे एटा को ए स्क्वायर करदे मैंने एक्स रोल स्क्वायर करदे आउ बचला कौन बी स्क्वायर ना बी स्क्वायर ना कहीं आसो कौटू आसो देख आम जो कह ए स्क्वायर प्लस टू इंटु ए इंटु बी के वन बै ट्वेंटी किंतु एठी नाही वन बै ट्वेंटी ट्वेंटी एट्र होल स्क्वायर तेणुक ना तो ना आम कौन कर तार वन बै ट्वेंटी एट रोल स्क्वायर बोथ सैड्रे आड करदे बाम पटे आम कौन कले वन बै ट्वेंटी एट्र होल स्क्वायर कले डाण पटे वन बै ट्वेंटी एट्र होल स्क्वायर कले जो कले या फर्मूला हो गला कौन ए प्लस बी रोल स्क्वायर ए हूँ एक्स बी हूँ वन बै ट्वेंटी एट आर होल स्क्वायर ये रहा थ्री बै फोर्टीन प्लस वन बै ट्वेंटी एट ट्वेंटी होल स्क्वायर के सतश चौराशी ये काम हो गला एटी एवं देख बिले आर लस हो ये पटे से छाड़ी दिए देख आज इट इज थ्री बै फोर वन बै सेवेन एट फोर तार जब आम लस हो ना चौदह को पणिकिया सतश चौराशी अच्छी पणिकिया मैंने छिंडी तो सतश चौराशी को आम लस हो ना सतश चौरा लस हो ना आम आपको हर से हरी मैंने चौदह हरी नब्बे गुणवा मैंने तीन रे गुणवा हरिले के छपन छपन को तीन गुणवा गुणी ना शह अड़सठ उपर आगुरी वन वन सिक्सटी एट प्लस वन के सिक्सटी नाइन आउ डिड सेवेन एट फोर एपटे पिले देख एपटे थे एक्स प्लस वन बै ट्वेंटी एट्र होल स्क्वायर एपटे रहा कौन थर्टिन बै ट्वेंटी एट्र होल स्क्वायर बोथ साइड होल स्क्वायर ना मैंने कटि जा बोथ साइड होल स्क्वायर काटिदेलापर एपट रहा एक्स प्लस वन बै ट्वेंटी एट आपट रहा प्लस माइनस थर्टिन बै ट्वेंटी एट प्लस माइनस थर्टी एट क्या थर्टिन बै ट्वेंटी एट क्या लिखाई है प्लस संख्यार वर्ग जहाँ माइनस संख्यार वर्ग से अच्छा ये जो है कौन है वन बै ट्वेंटी एट ये प्लस माइनस देना प्लस पकईकि गोटे आंसर हुआ कर माइनस पकई गोटे आंसर हुआ करी वन बै ट्वेंटी एट प्लस अच्छी सेपट गले कौन हो माइनस हो माइनस वन बै ट्वेंटी एट प्लस माइनस थर्टिन बै ट्वेंटी एट लस आगे तो ट्वेंटी एट जी ताने यू कटाकटी कले जहाँ हम ताखियो ये किसी असुविधा ना एक्स रूल्य आमर दुईटा बाहर गोटा हूँ ट्वेल्व बै ट्वेंटी एट आड़ के माइनस वन बै टू यही भाव आम कौन कर द्विघात समीकरण मूल्य बाहर कर पूर्ण वर्ग में परिणत करी दुई नंबर क्वेश्चन आम डिस्कसन करवा दुई नंबर क्वेश्चन अच्छी जदि टू एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स प्लस टू एक जीरो समीकरण मूलदेह आल्फा और बीटा हुए तबे प्रमाण कर जे आल्फा बाय बीटा प्लस बीटा बाय आल्फा प्लस फोर होल इंटू वन बाय आल्फा प्लस वन बाय बीटा प्लस टू आल्फा बीटा इक्वल्स टू ट्वेल्व यही क्वेश्चन प्राय आसे एटा मतलब इंपोर्टेंट क्वेश्चन आज किसी चेंजेस करके नंबर चेंज करपे तेरी क्वेश्चन टा प्राक्ट करदेव यही भाया क्वेश्चन आसपे तेज आमर दे कौन दे टू एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स प्लस टू इक्वल्स जीरो तुम समीकरण अच्छी टू एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स प्लस टू एटी ए के हूँ टू बी हूँ माइनस फोर सी हूँ टू ये जो क्वेश्चन जो अल्फा बाय बीटा कि बीटा बाय अल्फा ये सब जहाँ लिखाई ये सब आम कौन करें जो लॉस आउ करवा तबे अल्फा प्लस बीटा आसीबो अल्फा इंटू बीटा आसीबो तेणुक आम आगे कौन करवा अल्फा प्लस बीटा भाग करदे अल्फा इंटू बीटा भाग करदे अल्फा प्लस बीटा जब आम भाग करवा अल्फा प्लस बीटार फर्मूला कौन माइनस बी बाय बी के माइनस फोर आगुरी आउ गोटे माइनस दिगला डिवाइड बाय ए के टू माइनस माइनस प्लस तमें फोर बै टू दुई दुनि चार दुई अल्फा इंटू बीटा के सी बै ए जान ए सूत्र सी हूँ टू ए हूँ टू टू बै टू है के अल्फा प्लस बीटा जान ले टू है अल्फा इंटू बीटा जान ले के वन है आम जो देर इक्वेशन टाइम जत्रा कर मैंने सल्व कर अल्फा बीटा ये जो अल्फा और बीटा रो लॉस है कते अल्फा बीटा
आल्फा बीटा लॉस को आल्फा बीटा हेले लॉस आगे को हरे रे हरी लबे रे गुणीबा एगुरा सब आम जाचु जहाँ जाचु आउ थे जाण जदि न जाच मूल रू आउ थे जाण आल्फा इंटु बीटा आल्फा बीटा को बीटा रे हरिले बीटा बीटा कटिज आ रहा कौन आल्फा आल्फा को आल्फा रे गुणिले कौन हम आल्फा स्क्वायर से भाया आल्फा बीटा को आल्फा रे हरिले आल्फा आल्फा कटिज आ रहा बीटा बीटा को ऊपर आ गोटे अच्छी बीटा बीटा को बीटा रे गुणिले बीटा स्क्वायर ये जत्रा हो गला तापर फोर होल इंटू आल्फा आउ बीटा रे लॉस कते आल्फा बीटा सेम थी जत्रा आल्फा बीटा को आल्फा रे हरिले आल्फा आल्फा कटिगला एक रे बीटा को गुणिले हला कौन बीटा तुमको कौन लिखाई आल्फा से आगो बीटा लिखी तापर आल्फा बीटा को बीटा रे हरिकी आल्फा इंटू वन करापर बीटा प्लस आल्फा भल देखा जाए सही से लिखिदेजी कौन आल्फा प्लस बीटा आगे आल्फा रे भल लगे ना से आल्फा प्लस बीटा लिखी आ टू प्लस टू आल्फा बीटा तो आगुरी लिखाई थी लिखी आ कौन एबे देख आम सब कम हो गला कौन हो गला किसी तो है देखा कौन हो आल्फा आउ बीटा आल्फा बीटार मूल्य वन यार मूल्य मूल्य वन आर मूल्य वन सबुर मूल्य पकई दे मूल्य पकई दे किंतु आउ गोटा जिनस कौन हो देख एटा जो फोर इंटु जहाँ लेखाही आर ये अच्छी तार मूल्य कौन ये सब पकईदेगी आल्फा प्लस बीटार मूल्य पकईदेला आल्फा इंटु बीटार मूल्य पकईदेला ये दुई के दुई यार भी मूल्य पकईदेला से सब हो किंतु ये कौन जत्रा कर आल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर बदल लिखी आल्फा प्लस बीटार होल स्क्वायर माइनस टू आल्फा बीटा कहीं लिखी तो मैंने जाथ जे ए प्लस बी रोल स्क्वायर बा आल्फा प्लस बीटार होल स्क्वायर सूत्र कौन आल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर प्लस टू इंटु आल्फा इंटु बीटा ये कितु पे कौन हो आल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर दे आमे कौन करिया एटा एपटे छाड़ दौन टू आल्फा बीटा पटे प्लस अच्छे सेपटे कौन माइनस ताने आल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर फर्मूला कौन आल्फा प्लस बीटार होल स्क्वायर टू आल्फा बीटा कौन होता है प्लस होता है माइनस है तुमने आबदल लगे टू आल्फा प्लस बीटा होल स्क्वायर माइनस टू आल्फा बीटा एवं आहरी बढ़िया आल्फा प्लस बीटा जगह आम टू पकईदे आल्फा इंटु बीटा जगह वन पकईदे ये चार दुनिया आठ दुई के दुई दुईर स्क्वायर ये चार लिखिले माइनस टू माइनस टू ये रखाई प्लस टू कटिज आपर ये दुई रोजगार चार आठ चार बार कम सरला आंसर रहा बार प्रूफ यही भाया आम प्रमाण करापर आम जा क्वेश्चन नंबर तीन को कौन देखी गोटे दुई अंक विशिष्ट संख्यार अंक द्वयर गुणफल तुम्हें मैंने जिते बड़े प्रथम द्वितीय तृतीय पढ़ुल सेत बड़े एक दुई डाकुद एक दुई तीन चार पाँच एमती गणु जिते बड़े दस एगार जो गणु कौन गणु एगार को आम गणु एक दस एक एगार एक दस दुई बार ये हूँ तुम पुराणा स्मृति से स्मृति को आम मन पक गणित दुई अंक विशिष्ट संख्या जो कही जेहेतु दुई अंक विशिष्ट संख्या कही एकक घरे गोटा जिनस र दस घर गोटे जिनस रो जिनस रण राणी से जो कही गोटे दुई अंक विशिष्ट संख्यार अंक द्वयर गुणफल दे अठर संख्याटी छतीस वियोग कले अंक द्वयर स्थान बदली जाए तेरे संख्याटी के जाच आम गणित जो करूचे सब थे एक्स नहीं जाऊे तेब आम कौन कर मनेकर दशक घर अंकटा एक्स नब तक एक घर अंक एक्स ने कौन हम नहीं हम गोटे भल लगे कौन दशक घर अंक ने नहीं जाइ नेल दश घर अंक के मनकर एक्स एकक घर अंक के हम अठर बै एक्स कहीं से कही अंक द्वयर गुणफल हो जदि गुणफल है अठर गोटाए एक्स है आउ गोटा के अठर बै एक्स
जदि गोटाए तीन हम मन कर मुझे कहली गोटा तीन हम आ गोटा के अठर बै तीन हो तीन को छे ये कौन है तीन सौ अठर है बुझिपाल तो तेणुक जदि से कही गोटाए एक्स है आ गोटा के अठर बै एक्स हो कहीं गुणफल देखा अठर दीटा गुणिले अठर हो अच्छा हो आम ने मन कर गोटे संख्या के एक्स आ गोटा संख्या के अठर बै एक्स अच्छा एवे आम कौन करवा से बणिकिया ये जो आम मन कर बार बार आम क्या लिखते एक दस दुई बार मान कौन दशक घर अंक दस गुणु थे प्लस एकक घर अंक एक गुणु थे न गुणले भी चलो एक गुणिया जा गुण गुणिया से दस घर अंक गुणन दस मिश्रण एक घर अंक अच्छा से ही भाया आम जब जरा करवा तेज कौन हम दशक घर अंक नहींचे एक्स एक्स को आम दस गुणुचे लिखुचे प्लस एक घर अंक के अठर एक्स मैंने संख्याटा के टेन एक्स प्लस एटीन बै एक्स जापाइल कौन पाई संख्याटाला दस घर अंक दस गुणिले एक घर अंक एक गुणिले लिखिले संख्याटा प्लस दे अच्छा आउ गोटा कथा कही जमीक बार लिखाई जदि मुझे ओल्टे देवी के एक सेमती ये दस घर अंकटा अच्छी ताकू जदि आम ओल्टे दबा माने स्थान बदल दबा से कही प्रश्नानुसार संख्याटी छत्तीस वियोग कले तेसठ वियोग कले छत्तीस देखा जाऊँगी कहीं देखा अच्छा हाँ ओल्टे दबा तक आम उल्टा उल्टी पाठ पढ़ुचे से आम ओल्टे दूचे तेणुक लिखाई केसठ ते प्रश्नानुसार संख्याटी तेसठ वियोग कले अंकदर स्थान बदली माने जो संख्याटा हो तो स्थान बदल जा देखा केमी बदलू संख्याटा के बदल लिखिले आग जाणी संख्याटर स्थान अंकदर स्थान बदली जाने यहीटा एपट पल से पड़ ना ना एक घर अंक दस घर अंक हो दस घर अंक एक घर अंक हो जदि एकक घर अंक दस घर हो तेज एक घर अंक आम कौन करवा दस गुणिया तो मैंने दस गुणन अठर बै एक्स कले आस कौन कल एक गुणिले कारण एक घरटा दस घर हो दस घरटा एक घर हो मैंने एक दुई थी दुई एक हो जाए आम एक दस गुणु थे दुई मिसे आम दुई में दस गुणवा आसईवा से ही भाया आम कौन कले दस गुणिले अठर बै एक्स आउ एक्स एक गुणिले तो मैंने नुआ जो संख्याटा सृष्टि हम बा स्थान बदल से संख्याटा हूँ ये कौ टेन एक्स कौन टेन एक्स टेन एटे एक्स नुह यहाँ हूँ गुणन चिन्ह दिखाई टेन इंटू वन एटी टेन इंटु यहाँ के टेन हम तो टेन इंटु एटीन बै एक्स प्लस एक्स यहाँ अच्छा एवं आम कौन करवा से समीकरणटा लिखा समीकरण केमी लिखिया से कही जो संख्याटी तेसठ वियोग कले संख्याटा फास्ट संख्याटा आम कौन था टेन एक्स प्लस एटीन बै एक्स टेन एक्स प्लस एटीन बै एक्स माइनस आम फेड़िले ना संख्याटा आगुरी था या तेसठ फेड़िले फेड़िले के फेड़िले नुआ संख्या एट एबे देख पे कौन हम एटा अच्छी टेन एक्स रहा एटीन बै एक्स दसटा ये जो गुणा है क्या सांगे अठर सांगे शहे अशी होगा शहे अशी बै एक्स से मैंने कहले सब जाति भाई एकाठी गले लेफ्ट साइड को पलैले सब एक्स वाला संख्या आउ तेसठ को एका कर चलीगले चलीगले कौन है टेन एक्स रु एक्स गला दसटा बेलू गोटे बेलू गले नौटा बेलू टेन एक्स माइनस एक्स के नाइन एक्स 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 लस हो गला एक्स हरे हरी लग गुणिया दरकार ना कारण लस को सामान अच्छी डायरेक्ट फेड अठर रु शहे अशी फेड़ एपटे तो तेसठ थी से बंची थाउ ये देख अठर रु शहे अशी गले के शहे बासठी अच्छा शहे बासठ गला नाइन एक्स तले कहीं ना मैंने एक अच्छी
63 टा एका रही पड़ानी एपट को आईला ता तले किसी ना मैंने एक अच्छी एक्स एक एक लस को एक्स हरे हरी लबरे गुणले 9x को एक्स गुणले 9x स्क्वायर आठ तो एक्स अच्छी तार किसी करा दरकार ना गुणागुणी 162 है आर कई ना आर तले थी एक तेणुक एक्स गुणाला यही भाया जतरा है दुई ज्ञात समीकरण होगा ये हर अच्छी एक्स हरा होपटे गले कौन हम गुणा हो एक्स को जीरो गुणा है कैसे जीरो होगा यहाँ 9x स्क्वायर ये कहला एक्स स्क्वायर मोर टे चिन्ह चिन्ह लगुच एक्स वाला संख्या पाख भिड़ियाड़े पलैला पाखक 63 एक्स यहीटा रहा माइनस 162 इक्वल्स टू जीरो यहाँ तुम दुईघात समीकरण होगा तो यहाँ जो दुईघात समीकरण विषय अच्छी से भाया तुम सल्व करपर कि बुढ़ा बुढ़ा देखा कौन कर काटिकुटी देवा काटिकुटी दे छोटिया 9x स्क्वायर 63 एक्स 162 कौ थे तो गोटा कटु थो सबूक नरे छिंटू सबू थे न हरीदबा नके न नौ सता 63 18 नुआ के 162 होगा यहाँ दुईघात समीकरण होगा ए दुईघात समीकरण को तुम्हें पूर्ण वर्ग में परिणत कर समाधान करने दरकार ना डायरेक्ट पुट द फर्मुला गेट द आंसर फर्मुला पकेब आंसर पाइब से फर्मुलाटा कौन माइनस बी प्लस माइनस रूट ओवर ऑफ बी स्क्वायर माइनस 4ac डिवाइड बाय 2a एटी ए होची 1 बी होची माइनस 7 सी होची माइनस 18 ये सब पकईदबा पकई दे कि फर्मूला पकईदबा कौन जदि तुम मानक आसानी मुझे टी डिस्कसन करदे कौन केमती तुमको जदि किसी आसबनी एमती ब्राकेट दे कि लिखिदेव हाँ एक्स मूल्य बाहरी गला एक मार्क कटिज कि मार्क मिल स्टेप मार्क एक मार्क कि दे मार्क कटिज मार्क मिल जदि तुमको कटाकटी आसो ना जब आसव तो भल कथा एटी देख ए हूँ के हूँ माइनस 7 सी हूँ माइनस 18 अच्छा माइनस माइनस प्लस है प्लस माइनस ये रूट ओवर तो अच्छी माइनस 7 स्क्वायर प्लस 49 ये माइनस माइनस प्लस 18 चौ 72 49 72 मरामरी है ना मिसाइल के 121 है 121 वर्गमूल के 11 है प्लस माइनस आगुरी अच्छी ता मैंने गोटाए मूल के प्लस पक कर गोटाए मूल माइनस पक गोटा को आलफा ना दब गोटा बीटा ना ये गोटाए ना दे कि रखीदे तुम रखीदेव जो रखीदेव ना आलफा बीटा लेखिपर ये कौन कही नाइन कही माइनस टू असंभव तो माइनस टू कहीं असंभव जदि मुझ माइनस टू लिखिली कौन टा असुविधा हाँ मुझे देख कौन असुविधा अच्छे सी कौन कही कहला पे क्वेश्चन टा कही गोटे दुई विशिष्ट संख्यार गुणफल कही आम जदि माइनस 9 टा पकाचे तेज से भाया हो पार ना तुम जो संख्यार कहानी देपर से माइनस 2 जो दे माइनस 2 पकड़े हम ना तेणुक आम कौन कर 9 पकड़ा 9 पकड़े संख्या बाहर अच्छा संख्याटा के 10x प्लस 8 दशक घर अंक 10 गुणी मान एक्स इंटु 10 एक घर अंक एक गुणी एक घर अंक था एटीन बै एक्स मैंने ये 10 गुण न नाला 18 बै 9 9 दुनिया 18 कैसे 10 ना 90 ये 2 कैसे 92 आंसर मिलला से भाया आउ गोटे क्वेश्चन करदे ये गोटे क्वेश्चन आमर पूर्णाहुति करदे कारण आउ घंटाए हवाक अच्छी शीघ्र सारीदे यहीटा गोटे इम्पोर्टेन्ट क्वेश्चन से क्वेश्चनटा हूँ जदि ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल जीरो समीकरण गोटे मूल अपरटीर चारिगुण हुए तेबे प्रमाण कर जे 4b स्क्वायर इक्वल टू 25 ए सी एटा बढ़िया क्वेश्चन टा प्रमाण करिया भल लगे क्वेश्चन देला लिखिदेल ए स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल जीरो मन कर आम टे हाई स्पीड जी फटाफट देख ए स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल जीरो समीकरण गोटे मूल आलफा तेब अन्य मूल टी के 4 आलफा कही गोटे मूल आउटार के चारिगुण तेरे चारिगुणी देव हाँ गोटाए आलफा है आउटा गुण चारिगुण तेना 4 आलफा अच्छा ये जो आम जरा दे 4b स्क्वायर इक्वल्स टू 25 ए सी ताकू प्रमाण करने को जाई आमको मूलद्वयर समष्टि बाहर करा पड़ो मूलद्वयर गुणफल बाहर करा पड़ो तेणुक मूलद्वयर समष्टि मूलद्वयर समष्टि देख मूलद्वयर समष्टि आम जानते माइनस बी वाई ए मूलद्वय कौन कौन
आलफा प्लस बीटा, आलफा तो आलफा आउ गोटा हूँ बीटा हूँ तार चार गुण, दैट मीनस फोर आलफा, आलफा प्लस फोर आलफा इक्व टू फाइव आलफा, फाइव आलफा न गोटे आलु चार्टा आलु पाँचटा आलु हो सो माइनस बी वाई ए ये रहा देख फाइव आलफा ए नुह आलफा फाइव आलफा इक्व माइन बै माइनस बी वाई ए सो आलफा इक्व टू फाइवटा गुण आई सबटे हराब तेन तले रइनस बी वाई फाइव ए मैंने आलफार मूल्य आम गोटे अधा पाइचे मूल दर समि पाइले गुणफल भाग गुणफल जान सी वाई ए आलफा तो आलफा आउ गोटा हूँ फोर आलफा आलफा इंटू फोर आलफा के आलफा आलफा गुणागुणी हेल्ले आलफा स्क्वायर है ता माने आलफा स्क्वायर इक्वल्स टू चार्टा सेपट जाए कौन हम गुणा सेपटे हरा हम सेमती कर आलफा जगार तार मूल्य पकईद आलफा जगार के माइनस बी वाई फाइव ए माइनस बी वाई फाइव ए कले एमर बाहर इक्वल टू सी वाई ए खाली आलफा जगार के पकड़ी माइनस बी वाई फाइव ए अच्छा माइनस बी रोल स्क्वयर के प्लस बी स्क्वयर पाँच स्क्वयर पचीस ए स्क्वयर ए स्क्वयर सी वाई एला फोर को बी स्क्वयर मिले फोर बी स्क्वयर अच्छा ये कौन है ट्वेंटी फाइव ए स्क्वयरटा हराई एपटे गला गुणा हो गला गुणा हेले ए देखीदेला जाते ए स्क्वयर अच्छी गोटे काटिदेला रहा खाली ए ट्वेंटी फाइव आउ ए आउ सी गुणा हो गले ट्वेंटी फाइव ए सी ये तो प्रमाण कर मुझ भावुली ये क्वेश्चन दी एंड करदे ना आउ गोटे क्वेश्चन करदे जोटा कि पांच देख पांच नंबर क्वेश्चन देसी जो आम एक मार्किया गोटा क्वेश्चन सल्व करते भाया हो पार से जो क्वेश्चन रुट ओवर देता मन कर इक्वास टू टी नहीं जीव अदा टी नहीं कर पुराना भिड तुम देखे सल्व कर पार ना आम पचर के बुझे देख यहाँ क्वेश्चन अच्छी 2x प्लस नाइन रुट ओवर ऑफ 2x प्लस नाइन प्लस एक्स इक्वल टू थर्टीन आपको आम समाधान करवा कौन केमी समाधान करवा देखिए ये जो एक्स अच्छी एम मैंने कौन कर दिज घोर पड़ते वर्षा होते तेणुक एक्सटा को सी एका करदे आम सेपट को नहीं जा तेणुक आम सेपट को नहीं जा कहे नाई बाबा तुम कहीं ना तुम सेपट को जाओ गले मिसाई थे कदिकी फेड़ा है 13 माइनस एक्स है अच्छा कौन है ये जमती कि देखा ये कौन टोपी पिंधन ये सब ये कौन खाली अच्छी ये कह ना सम्मान करवाक पड़ो लेफ्ट इक्वल्स टू राइट तेणुक बोथ साइड रे कौन करवा सिंग नहीं जा मैंने स्क्वायर नहीं जाए आर स्क्वायर ने आर स्क्वायर ने आर स्क्वायर ने टोपी थी आउ गोटे टोपी भी नहीं टोपी टोपी कटिगला तेने रुट ओवर स्क्वायर है तर वर्गमूल उठीगला उठीगला टू एक्स प्लस नाइन आर तो किसी ना टोपी लगे बोल देख 13 माइनस एक्स रोल स्क्वायर मैंने उभय पार्श्वर वर्ग आम ने क्वेश्चन अच्छा हो हेला ये जितेबले वर्ग अच्छी कहे भितर कौन ये फर्मुला होगा ए माइनस बी होल स्क्वायर ए माइनस बी होल स्क्वायर फर्मुला कौन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए हूँ 13 13 स्क्वायर 169 बी के एक्स एक्स स्क्वायर माइनस टू ए टू इंटु ए हूँ 13 बी हूँ एक्स तमें 26 एक्स अच्छा येपटे कई ना ये टू एक्स प्लस नाइन ये कौन है सब जाति भाई सब एकाठी हेले ना सबूक आम कौन कर डाण पट को नहीं जावा इक्वल टू जीरो करदे नहीं गले साइन चेंज हो सब जाक सेपट को गले अच्छा एपटे तुम्हें 169 अच्छे सेपट गले कौन हम माइनस 169 जाओ ना तो सेमती किसी सेमती किंतु तुमको देखा जाऊनि कहीं गोटा स्टेप सी छाड़ी दे सबूक डाण पट को नहीं देख 2x प्लस नाइन को एपट को नहीं तुम्हें 2x रिन्ह एपटे प्लस अच्छे माइनस हो नाइन रिन्ह एपटे हो गला आ जीरोटा को सेपट को नहीं कर दी तुम एपट सेपट कर पार किस ना कि एपट को सेपट को नहीं आसो सब जगह साइन चेंज कर पार अच्छा हाउ यही कटाकटी भितर 26 माइनस 26 एक्स माइनस 2x ए दुईटा को साइन सेम अच्छे मिसाइदेला 28 एक्स हो गला ये 160 ये पुणी दुई घात समीकरण हो गला यहाँ मत कर दरकार नहीं ए हूँ वन बी हूँ माइनस 28 सी हूँ 160 तुम्हें मूल्य फर्मूला पकईद फर्मूला पकई ए मूल्य आलफा उबिटा पाइज आलफा उबिटा पाईगलापर सरला कौन ए आलफा उबिटा पाईगला गोटाए मूल्य मनकर आम 20 पकेबा 2x प्लस 9 एक्स जगार कौन पकईद 20 पकईद कि वर्गमूल तथ्य समय कौन हम सिद्ध हम ना गोटे न सीझे आउ गोटे सीझे एक्स आठ पकईद आठ पकड़े सीझे है
सीधा हम सी जीवन सीधा हम तेणुक ये आमर द्विघात समीकरण विषय शेष होगामी अध्याय आम पढ़ा प्रगति विषय धन्यवाद।